हाँ माँ। बहुत प्यास लगता है, ठंडा पानी पीने का मन कर रहा है रे। एगो फ्रिज खरीद के ला दो ना। पैसा नहीं है माँ। देखो ना बेटा, सबके घर में फ्रिज है, एगो हम लोग का घर में फ्रिज नहीं है। ठीक है रुको, हम करते हैं जुगाड़। अच्छा ठीक। ये माँ, हम्म। लो तुम्हारे लिए जुगाड़ ले आए। ये क्या है? फ्रिज। ये फ्रिज है? हाँ, इसका अलग अलग फायदा है। क्या? बिजली बिल बचेगा, अच्छा। सेहत अच्छा रहेगा, अच्छा। और तुमको पानी और ठंडा मिलेगा। है